अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? मेरा मैं सईद भाई के मैं उठे आप लोग ठीक है। अच्छा, बात करते हो पहला मैच खेलेगा बेस्ट में हीट वर्स खेला जाएगा हर्बर्ट, जिसमें हर्बर्ट से बैठे। अच्छा, उसके बाद खेला जाएगा सिडनी थंडर वर्स मेलबर्न रिंग। सिडनी थंडर से बैठे। अच्छा, उसके बाद खेला जाएगा एड स्ट्राइवल्स कोचेस एड स्ट्राइक से बैठे। अच्छा, उसके बाद खेला जाएगा साउथ अफ्रीका वैसे नेदरलैंड्स। अच्छा, साउथ अफ्रीका अगर ऐसे नतीजे में अगर बारिश होती है तो पाकिस्तान के ज़्यादा चांस होते हैं कि सेमीफाइनल में जाने के लिए। अगर नहीं तो फिर पाकिस्तान बाहर। अच्छा, उसके बाद क्या पाकिस्तान वैसे बांग्लादेश, पाकिस्तान जीते तो सेकंड में आ सकते हैं। अच्छा, उसके बाद करते हैं तो जम्बावे से इंडिया। अगर इंडिया हारते तो पाकिस्तान सेमीफाइनल में। अगर साउथ अफ्रीका हारता है तो पाकिस्तान सेमीफाइनल में। अगर साउथ अफ्रीका जीते और इंडिया जीते पाकिस्तान आउट हो जाएगा आईसीसी वर्ल्ड कप T20। ऑस्ट्रेलिया अपने होम ग्राउंड से आउट हो गया है। इनके क्वेश्चन समझते हैं। पहली टीम करने वाले थे न्यूजीलैंड कॉलेज से, उसके बाद थी जनाब इंग्लैंड। इनके क्वेश्चन समझते हैं।